हेलो फ्रेंड्स, सिमी की रसोई जायका चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं खांसी जुकाम का काढ़ा। काढ़ा बनाने के लिए चाय के बर्तन में 1 गिलास पानी गर्म करेंगे और उसमें 1 चम्मच चाय की पत्ती डालेंगे। अब हम इसमें एक उबाल आने देते हैं। ये काढ़ा बहुत ही फ़ायदेमंद है। मैं इस काढ़े का फ़ायदा आपको बताऊंगी। एक उबाल आने के बाद में इसमें हम अदरक ऐड कर देंगे। 4 से 5 तुलसी के पत्ते ऐड करेंगे। 1 हरी इलायची और 1 लौंग इसमें ऐड कर देंगे। और इसमें हम गुड़ ऐड करेंगे। गुड़ हमने देसी गुड़ लिया है। बाज़ार में ज़्यादातर जो गुड़ अवेलेबल होता है वो केमिकल से धुला हुआ होता है, जो कि बिल्कुल बेकार गुड़ होता है। देसी गुड़ कलर में थोड़ा सा काला काला होता है और थोड़ा सा मीठापन ज़्यादा होता है उसमें। 1 चुटकी हमने इसमें काला नमक ऐड किया है। 1 चुटकी भर हम इसमें हल्दी ऐड कर देते हैं। अब हम इसमें अच्छे से उबाल आने देते हैं। मेडिसिन बीमारी को दबाकर ख़त्म करती है और काढ़ा उसे बाहर निकालने में मदद करता है। मैं ज़्यादातर खांसी जुकाम में यही लेना पसंद करती हूँ। मेडिसिन को अवॉइड करती हूँ। एक साथ हम इसकी ज़्यादा मात्रा नहीं लेंगे, आधा आधा कप ही इसका यूज़ करेंगे। इसे दिन में 2 बार पीना है और रेगुलर 2 दिन तक पीना है। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।